हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्त। वीडियो पूरा देखिएगा। आज एक दवा बताने वाला हूँ खांसी का, सर्दी खांसी का। पूरा सर्दी खांसी हो गया है, अच्छा नहीं होता है तो एक नींबू लीजिए, 2 रुपया का नींबू एक ठो लीजिए। उसको रात को जब आप खाना खा करके बिस्तर पर सोने जाएंगे उसी टाइम में एक नींबू का रस निकाल करके, पूरा एक नींबू का रस निकाल करके उसको पी लीजिए। पी करके बस चुपचाप सो जाइए। अगर प्यास लगे तो पानी मत पीजिएगा उस टाइम पर। सुबह देखिएगा आपका जो कफ है, खांसी सर्दी, वो पक करके निकलना शुरू हो जाएगा। 2-4 रोज़ खाइए इसी तरह से, रोज़ रात के खाइए खाना खाने के बाद। आपका अंदर में जो सर्दी कफ है, कचरा है, वो सब बाहर निकल जाएगा। आपका शरीर एकदम तंदुरुस्त हो जाएगा। अगर अच्छा लगा हो तो आप नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। हमेशा मुंह में मास्क लगा करके रहना। हमारे साधु बाबा का खांसी था, इन्होंने उसी तरह से नींबू रोज़ रात को खाना आरंभ कर दिया। आज आराम है। पूछ लीजिए इनका, बताइए। आज 5 दिन हो गया हमको खाते हुए, हमारा खांसी ठीक है। अरे जोर से बोलो, कह दी ठीक से। 5 रोज हो गया हमको खाते हुए। भोजन करके हाथ मुँह सब कुछ काम से फ्रेश हो करके जब सोने जाता हूँ, नींबू का रस एक छोटा सा बर्तन में निचोड़ करके बस उसको पी जाता हूँ। पी करके अपना सो जाता हूँ। अभी इस समय खांसी हमारी ठीक है। हर हर महादेव, हर हर महादेव। भगवान आपको, आपका परिवार का कल्याण करे। वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। हर हर महादेव, हर हर महादेव। वीडियो पूरा देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय भोलानाथ। हर हर महादेव। आपका कल्याण हो।